आज मेरी जिंदगी का एक नया दिन था। मेयर बंगलो के बाहर मेरी फॉर्च्यूनर तैयार खादी थी। मेन फॉर्च्यूनर लेकर सीधा अपने ट्रांसपोर्ट यार्ड की तरफ निकल पड़ा। जब मैं वहां पहुंचा, मेरी कंपनी के 5 ट्रक लोडिंग के लिए तैयार खड़े थे। आज मेरा पहला और सबसे बड़ा ट्रांसपोर्ट ऑर्डर था। मैंने ड्राइवर्स को सिग्नल दिया और एक एक करके सभी 5 ट्रक अपनी मंजिल की तरफ निकल पड़े। मैं खड़ा होकर अपने ट्रक्स को जाते हुए देखता रहा। ये सिर्फ शुरुआत है। अगले पार्ट में मेरा ट्रांसपोर्ट बिजनेस और भी बड़ा होगा।